हेलो स्टूडेंट्स, माई सेल्फ राकेश मिश्रा। दिस इज़ लास्ट रिविजनल वीडियो ऑफ आवर एनवायरनमेंट, दैट इज़ द वीडियो नंबर 5। इन प्रीवियस फ्यू वीडियो लेक्चर, दैट इज़ इन प्रीवियस फ्यू रिविजनल वीडियो फ्रॉम दिस टॉपिक, दैट इज़ आवर एनवायरनमेंट फ्रॉम दिस चैप्टर, यू हैव लर्न द डिफरेंट MCQs, assertion, region, fill in the blanks type question and true and false type question that may probably ask in the home examination in upcoming board examination. So I hope you have a pen paper in order to note down the important concepts. Apart from this video, there are four another videos are still available in the channels, and still I think you have got the all four videos regarding apart from this video. From that video you have learned the MCQs, assertion regions, up to the assertion regions, and from the first three videos are actually based on the MCQs type. The last video was actually based on the assertion regions and few portions of MCQs. In this video lecture, I will begin the fill in the blanks, true, false and match the following. And as you all know, after the finishing of lesson, our first strategy is to cover up the important question from MCQs and fill in the blanks, assertion regions and then the long and short type questions. First, my first priority is to overcome the problems of the concept based question. The concept based question are actually MCQs type question. So MCQs, if you have any problem or doubt regarding any other MCQs that I still not revise you, then send me through the comment box or the through the different social media, that is through the WhatsApp or any other ways, or even though you can consult with me through that particular question in live classes. As you all know, our total lesson that may assist for the final examination is over, and this is the last original video for our environment chapter. After that, my first priority is to select the another MCQs, assertion region, fill in the blanks, true false question from the heredity and evolution chapter, and then I will pick up the important question, MCQs, assertion region and similar kinds of things from the reproduction as well as the life process. Then after the finishing of the MCQs and the different kinds of concept basis question, I will select the 1 marks, 2 marks, 3 marks, it means the short and long type question that may probably ask in the upcoming examination, and that was actually based on 5 year or 10 years from last few years. So without delay timing, let back on the different question that begin from the 30 onward. It means in previous video lecture you have revised the question number up to 30, that is in video number 5, in part 5 video of our environment, you have revised the question number 30 up to question number 30, and in this video lecture I will begin the revision of question number 30 plus. This is the last video, and after that the overall revision from MCQs and concept basis from our environment chapter will actually finished, and then I will select the long and short type question from this lesson, and then later I will take the similar kinds of question from the back chapter, that is from heredity and evolution. So without delay timing, let back over the question number 30 plus and their fill in the blanks, true false and many more that I have selected for you. This is the last question of previous video, that is question number 30, that is assertion and region type question, and that is over. In previous video lecture you have revised the assertion and region type question, that is over in previous video. Now back to the next important question, that is fill in the blanks type. Now back to the fill in the blanks type question. This is the first question of fill in the blanks type question. The question is, a food chain comprises of frog, snake, grass and grassland. The organism that at the third trophic level is, अब इसमें से आप सेलेक्ट करिए कि क्या भरा जाएगा भाई, किसमें से क्या भरा जाएगा, फ्रॉग, स्नैक, ग्रास, ठीक है, इसमें से थर्ड ट्रॉपिक लेवल में क्या होगा इसको आपको भरना है, ठीक है, थर्ड ट्रॉपिक लेवल में कौन भरा जाएगा. सो एज यू ऑल नो, द फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल, आफ्टर दैट द सेकेंड ट्रॉपिक लेवल, देन द थर्ड ट्रॉपिक लेवल. लिसन, एंड हियर द ऑर्गेनिजम्स आर एक्चुअली 4, 1, 2, 3, 4. सो लेट बैक ओवर द फोर्थ ट्रॉपिक लेवल. सो हियर क्वेश्चन यही पूछ रहा है कि थर्ड ट्रॉपिक लेवल में क्या भरा जाएगा. फोर्थ ट्रॉपिक लेवल तक तो दिया है, थर्ड ट्रॉपिक लेवल में भरा क्या जाएगा. फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल में प्रोड्यूसर भरे जाते हैं, इट मींस ग्रीन प्लांट्स.
तो इसमें से ग्रीन प्लांट सिर्फ एक ही है ग्रास, तो इसमें से ग्रास भरा जाएगा। सेकेंड ट्रॉपिक लेवल में हर्बीवर्स भरे जाते हैं जो ग्रास को खाते हैं, कौन खाता है, ग्रास से ऊपर खाता है, तो इसमें ग्रास से ऊपर भर दिया जाएगा। थर्ड ट्रॉपिक लेवल में फ्रॉग जो ग्रास से ऊपर को खा लेगा, और फोर्थ ट्रॉपिक लेवल में स्नैक जो फ्रॉग को खा लेगा। तो यहाँ पे थर्ड ट्रॉपिक लेवल का जो कॉन्सेप्ट है वो किससे एसोसिएट है, वो फ्रॉग से एसोसिएट है, ठीक है। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, फ्रॉग, इसमें क्या भरेंगे, फ्रॉग, ठीक है। जिन लोगों ने प्रिडिक्ट किया था आंसर सही है वो यहाँ पे आंसर टिक कर देंगे। देखो ये कॉन्सेप्ट बेसिस क्वेश्चन है, यहाँ पे अगर थोड़ा सा भी इधर उधर आपका दिमाग हुआ तो आप अनफॉर्चुनेटली इसको कर नहीं पाएंगे, आपका कहीं ना कहीं गड़बड़ी हो जाएगा, ठीक है। तो पहले तो आप सभी ट्रॉपिक लेवल को मेरी तरह से बना लीजिए, फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल, सेकेंड ट्रॉपिक लेवल, थर्ड ट्रॉपिक लेवल, फोर्थ ट्रॉपिक लेवल। उसके बाद फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल में हमेशा प्रोड्यूसर यानी कि ग्रीन प्लांट्स, सेकेंड ट्रॉपिक लेवल में हर्बीवर्स यानी कि ग्रीन प्लांट्स को खाने वाले, थर्ड ट्रॉपिक लेवल में ये हर्बीवर्स को खाने वाले यानी कि कॉर्निवर्स जिसको प्राइमरी कॉर्निवर्स कहते हैं, इसमें फ्रॉग हो गया। हालांकि अगर कंडीशन है, अगर ये ग्रास लैंड इकोसिस्टम नहीं होता, ठीक है, अगर कि फॉरेस्ट इकोसिस्टम होता तो थर्ड ट्रॉपिक लेवल में वोल्फ, लायन, टाइगर कुछ भी हो सकता था, ठीक है। चलो नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, इन एन इकोसिस्टम वेरियस ऑर्गेनिजम्स आर लिंक्ड फॉर्मिंग इंटरकनेक्शन सच ए सच अ कंडीशन इज टर्म्ड एज, कह रहा है कि एक इकोसिस्टम में एक जो है ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिजम्स के साथ, फिर उसी ऑर्गेनिजम्स को कोई और ऑर्गेनिज्म खा सकता है, उसी ऑर्गेनिजम्स को कोई तीसरा ऑर्गेनिजम्स, एक दूसरे ऑर्गेनिजम्स को एक दूसरा ऑर्गेनिजम्स खाता रहता है। इस हिसाब से जो जो हमारा ये स्पेशल जो है कंडीशन बनता है, इस स्पेशल कंडीशन को बोलते क्या है, ये दिमाग में रखना है, इस स्पेशल कंडीशन को बोलते क्या है। तो आपको बताया गया था व्हेन मोर देन फूड चेन्स आर इंटरेक्ट विथ ईच अदर्स देन द कंडीशन इज नोन एज फूड वेब, द कंडीशन इज नोन एज फूड वेब। सो वट इज़ फूड वेब एंड वट इज़ फूड चेन, द कंपेरिजन ऑफ दैट इज द कलेक्शन ऑफ सिंगल फूड चेन दैट इज वन ऑर्गेनिजम्स डिपेंड ऑन अनदर देयर विल बी द फूड चेन एंड इंटरेक्शन ऑफ मोर देन वन फूड चेन देयर विल बी अ फूड वेब। तो ये फूड वेब हो गया और ये फूड चेन हो गया, ठीक है। चलो आते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन क्या है, अल्ट्रा वायलेट रेज, अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन फ्रॉम सनलाइट काजेज अ रिएक्शन विच प्रोड्यूस, कह रहा है कि अल्ट्रा वायलेट जो रिएक्शन है, रेडिएशन है सनलाइट का, वो एक रिएक्शन काज करता है जो क्या प्रोड्यूस करता है, ठीक है। आपको बताया गया था ऑक्सीजन के साथ दूसरा ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स जब यूवी रेस के प्रेजेंस में, ठीक है, क्या बनाता है, ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल्स, तो ये ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल्स एक दूसरे ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स एटम के साथ रिएक्ट करके किसके प्रेजेंस में, अल्ट्रा वायलेट के रेस के प्रेजेंस में ओजोन बनाते हैं। ये ओजोन लेयर फॉर्मेशन का मैकेनिज्म है जो एग्जाम में आता है, मैकेनिज्म ऑफ ओजोन लेयर फॉर्मेशन, मैकेनिज्म ऑफ ओजोन लेयर फॉर्मेशन। तो बनता कैसे है, ऑक्सीजन का वन एटम ऑक्सीजन के दूसरे एटम के साथ रिएक्ट करता है किसके प्रेजेंट में, यूवी रेस के प्रेजेंट में। तो क्या बनता है, ऑक्सीजन का एक मॉलिक्यूल्स, ये ऑक्सीजन का एक मॉलिक्यूल दूसरे ऑक्सीजन एटम्स के साथ रिएक्ट करता है तो ट्राई एटॉमिक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स यानी कि ओजोन बनता है, ठीक है, ट्राई एटॉमिक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स यानी ओजोन बनता है। यहाँ से चीज़ें एकदम से क्लियर हैं, अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप फिर से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। जैसे जिस अमाउंट में, जैसे जिस रेशियो में ये ओजोन लेयर का डिप्लीशन होता है ना, उसी रेशियो में ओजोन, ओजोन लेयर जैसे बनता है उसी लेयर में ओजोन टूटता भी है, ठीक है। जैसे बन गया उसी उसी अमाउंट में ओजोन जो है टूटता भी है, ठीक है। जैसे बन रहा है यूवी रेस के प्रेजेंस में बन रहा है तो यूवी रेस के प्रेजेंस में ये ब्रेक भी होता है, लेकिन वहाँ पे सी एफ सी एल थ्री का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो आते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है बर्निंग ऑफ वेस्ट, ठीक है, बर्निंग ऑफ वेस्ट सबस्टेंसेज यूजुअली एट हाई टेम्परेचर ओवर 1000 डिग्री सेंटीग्रेड कन्वर्ट देम इनटू एसेस कॉल्ड, कह रहा है कि कोई भी एक सबस्टेंस जिसमें हाई टेम्परेचर यानी 1000 डिग्री सेंटीग्रेड पे अगर गर्म किया जाए तो वो राख में कन्वर्ट हो जाता है, इसको क्या बोलते हैं। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट में आपको बताया था, मैंने वीडियो आपको मिला सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, इसमें आपको बताया था एक टर्म इंसिनरेशन, क्या बताया था, इंसिनरेशन, इंसिनरेशन इज द प्रोसेस इन विच एनी ऑब्जेक्ट कैन बी बर्न अप टू 1000 डिग्री सेंटीग्रेड एंड देयर
ashes conversion is known as incineration, and the equipment which used for the phenomenon of incineration is known as incinerator, which is very important. Incinerator is the equipment or the substance or the any pot in which the things are burned, and incineration is the process of burning. Keep in mind. Now back to the next important things, the five question number. Question number 5 is, animal dung is waste. किस टाइप का वेस्ट है? यहाँ क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि ये बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है कि ये नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है. ठीक है, ये बायोडिग्रेडेबल है कि नॉन बायोडिग्रेडेबल है? तो आपका ऑप्शन सही है, ये बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है, ये कई बार बताया जा चुका है. नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्यूमुलेशन ऑफ नॉन बायोडिग्रेडेबल पेस्टिसाइड्स इन फूड चेन इन इंक्रीजिंग अमाउंट एट ईच हायर ट्रॉपिक लेवल इज नोन एज. कह रहा है कि एक्यूमुलेशन ऑफ सबस्टेंसेज, दैट इज विच टाइप ऑफ सबस्टेंसेज, नॉन बायोडिग्रेडेबल पेस्टिसाइड्स. किसका एग्जाम्पल मैंने बताया था, कुछ याद आ रहा होगा तो आपको बताया था DDT एक पेस्टिसाइड्स है. ठीक है, पेस्टिसाइड्स जो DDT है वो फूड चेन के हर एक स्टेप में क्या होता है, इंक्रीज होता है. जैसे ट्रॉपिक लेवल 1 है, इसको कोई खा रहा है ट्रॉपिक लेवल 2 को ऑर्गेनिजम्स, फिर इसको कोई ट्रॉपिक लेवल 3 को ऑर्गेनिजम्स खा रहा है, इसको कोई ट्रॉपिक लेवल 4 को ऑर्गेनिजम्स खा रहा है. ठीक है, तो ट्रॉपिक लेवल 1 में अगर DDT छिड़क दिया गया, ट्रॉपिक लेवल 1 प्लांट से प्लांट को नुकसान पहुंचा सकता है इंसेक्ट. ठीक है, तो ये इसका अमाउंट जो है सेकेंड ट्रॉपिक लेवल में बढ़ जाएगा, और थर्ड ट्रॉपिक लेवल में तो और ज़्यादा बढ़ जाएगा, और फोर्थ ट्रॉपिक लेवल में बढ़ते बढ़ते ज़्यादा हो जाएगा. तो ये जो टॉक्सिक सबस्टेंस देख रहे हो हर एक स्टेज में जो बढ़ रहा है, इसी को बोलते हैं बायोलॉजिकल मैग्नीफिकेशन. ये बहुत इंपॉर्टेंट है. सो एक्यूमुलेशन एंड इंक्रीजिंग द टॉक्सिक सबस्टेंसेस थ्रू आउट द डिफरेंट ट्रॉपिक लेवल ऑफ एन इकोसिस्टम इज नोन एज बायोलॉजिकल मैग्नीफिकेशन. ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, डिप्लेशन ऑफ ओजोन इज मेनली ड्यू टू. कह रहा है कि ओजोन लेयर डिप्लेशन किससे, किसके थ्रू होता है? तो कई बार आपको बताया गया है, ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन एक इम्पॉर्टेंट सबस्टेंस है, एक इम्पॉर्टेंट केमिकल है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी कि CFC. ठीक है, ये इम्पॉर्टेंट चीज़, इसको आपको जानना है. नेक्स्ट, ऑर्गेनिजम्स विच सिंथेसाइज कार्बोहाइड्रेट फ्रॉम इनऑर्गेनिक कंपाउंड यूजिंग रेडिएट एनर्जी इज कॉल्ड. ये क्वेश्चन भी आया था, कई बार बोर्ड का क्वेश्चन है कि वो ऑर्गेनिजम्स इकोसिस्टम में उसको क्या स्पेशल टर्म्स दिया जाएगा जिसके थ्रू कोई ऑर्गेनिजम्स जो है कार्बोहाइड्रेट की सिंथेसिस करता है, किसके प्रेजेंस में, रेडिएंट एनर्जी यानी कि सनलाइट की एनर्जी का यूज करके, कोई ऑर्गेनिजम्स जो है सनलाइट की एनर्जी का यूज करके कार्बोहाइड्रेट बनाता है. ठीक है, कार्बोहाइड्रेट अगर वो बना रहा है तो कार्बोहाइड्रेट का एग्जांपल मैंने बताया था ग्लूकोज. ठीक है, ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट है, फ्रुक्टोज कार्बोहाइड्रेट है, स्टार्च कार्बोहाइड्रेट है, तो सिंपलेस्ट कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज है. तो अगर कोई ऑर्गेनिजम्स बना रहा है तो उसको इस पार्टिकुलर इस लेसन के लिए यानी कि आवर इन्वायरमेंट टॉपिक और इन्वायरमेंट लेसन के लिए, ठीक है, उसको क्या बोलेंगे, एक्चुअली उसको बोलेंगे प्रोड्यूसर. ठीक है, क्या बोलेंगे, प्रोड्यूसर. तो सही आंसर क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा प्रोड्यूसर. ठीक है, चलो आते हैं नेक्स्ट, ये कई बार क्वेश्चन हो चुका है. फ्लो ऑफ एनर्जी इन एन इकोसिस्टम ऑलवेज, ये क्वेश्चन के हिसाब से क्या पूछ रहा है कि हमेशा कैसा होता है, तो हमेशा क्या होता है, यूनिडायरेक्शनल. कैसा होता है, यूनिडायरेक्शनल, नोट कर लीजिए. फ्लो ऑफ एनर्जी ऑलवेज इन एन इकोसिस्टम इज यूनिडायरेक्शनल. ठीक है, चलो आते हैं नेक्स्ट, ट्रू फॉल्स टाइप्स पे आ जाते हैं. डिकम्पोजर्स गेट देयर एनर्जी डायरेक्टली फ्रॉम ऑटोट्रॉप्स. आप दिमाग में सोचिए, डिकम्पोजर डायरेक्टली ऑटोट्रॉप से एनर्जी लेते हैं कि नहीं लेते हैं, ये पॉसिबल है? फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल, सेकेंड ट्रॉपिक लेवल, थर्ड ट्रॉपिक लेवल, ठीक है, इस ट्रॉपिक लेवल में कहीं भी डिकम्पोजर्स का स्थान नहीं, लेकिन डिकम्पोजर जो है
हमेशा डिकम्पोज्ड ऑर्गेनिक मैटर से ही अपने न्यूट्रिशन को फुलफिल करते हैं, तो ये फॉल्स है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये फॉल्स, ठीक है, ये फॉल्स। चलो नेक्स्ट, ओजोन लेयर प्रेजेंट हार्मफुल इंफ्रारेड रेडिएशन। अब कह रहा है कि ओजोन लेयर जो है हार्मफुल इंफ्रारेड रेडिएशन है, तो ये तो हमारे लिए यूजफुल है ना, ओजोन लेयर यूवी रेज हार्मफुल है, तो ये क्या स्टेटमेंट, ये भी फॉल्स हो जाएगा, फॉल्स। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, फैक्टर्स सच एज लाइट, टेम्परेचर, प्रेशर, ह्यूमिडिटी आर कंसिडर्ड एज बायोटिक कंपोनेंट्स। ये सब बायोटिक है, ये सब तो ए बायोटिक है ना, तो ये भी फॉल्स हो जाएगा। आज ये अच्छा का मुंह नहीं देखे। चलो फोर्थ आते हैं, चलो फूड चेन जनरली कंसिस्ट एट थ्री और फोर ऑर्गेनिजम्स। कह रहे हैं फूड चेन जनरली जो है थ्री और फोर ऑर्गेनिजम्स का ही होता है। हाँ ये सही है, ये स्टेटमेंट है कि स्टैंडर्ड फूड चेन जो होता है वो हमेशा थ्री टू फोर ट्रॉपिक लेवल तक होता है, यानी कि ट्रॉपिक लेवल वन, ट्रॉपिक लेवल टू, ट्रॉपिक लेवल थ्री, ठीक है, ट्रॉपिक लेवल फोर, यूजुअली जो है थ्री टू फोर ट्रॉपिक लेवल तक होता है। बड़ा क्यों नहीं होता है, एग्जाम में आता है, बड़ा इसलिए होता है कि मोर लॉन्गर द फूड चेन मोर लेस एनर्जी अवेलेबल फॉर द लास्ट कंज्यूमर्स, सो इट इज़ नॉट पॉसिबल टू कंपेराइज द लॉन्गर फूड चेन, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा ऑर्गेनिजम्स के लिए, ये ट्रू हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट, डिस्पोजल ऑफ वेस्ट मीन्स रिसाइकलिंग ऑफ वेस्ट। डिस्पोजल फेंकना, अगर किसी वेस्ट मटेरियल को फेंक रहे हो तो उसका मतलब रिसाइकलिंग हो जाएगा, रिसाइकलिंग अलग प्रोसेस है ना, फेंकना मतलब कचरा फैलाना, रिसाइकलिंग मतलब उस कचरे का यूज करना, तो स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, फॉल्स, ठीक है। नेक्स्ट, द डिस्पोजल ऑफ वेस्ट बाय पुटिंग इट इन लो लेइंग एरियाज ऑफ ग्राउंड एंड कवरिंग इट विद द अर्थ इज कॉल्ड लैंडफिल। कह रहा है कि किसी भी सबस्टेंस को लो लेवल एरिया में उसको फील्ड करना, उसके बाद उसको कवर करना ग्राउंड में, इसको लैंडफिल बोलते हैं। हाँ इसी को तो लैंडफिल बोलते हैं, तो नोट कर लो, ये ट्रू हो जाएगा। चलो लास्ट आ गया, मैच द फॉलोइंग, इसके बाद ये हमारा कंप्लीट रिवीजन ओवर हो जाएगा, फिर हम फोकस करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के लिए। नाउ द मैच द फॉलोइंग टाइप क्वेश्चन, हियर मैच द फॉलोइंग टाइप क्वेश्चन। द क्वेश्चन वन इज मैच द फॉलोइंग विथ करेक्ट रिस्पॉन्स। ऑप्शन वन दिया है बायोडिग्रेडेबल, और इसमें से आपको छांटना है इसमें से कौन सा बायोडिग्रेडेबल है, तो प्लास्टिक, डिटर्जेंट, पेस्टिसाइड्स, ये तो है नहीं, ग्रीन प्लांट्स। इसमें देखो एक ऑप्शन दिया प्रोड्यूसर, तो ग्रीन प्लांट्स प्रोड्यूसर हो जाएगा, यानी कि हमको फर्स्ट का, सेकेंड का, थर्ड का, फोर्थ का एग्जैक्ट मैच कराना है। तो इसमें बायोडिग्रेडेबल कौन है, इसमें से बायोडिग्रेडेबल है तुम्हारा ये डेड प्लांट्स, ठीक है, ये डेड प्लांट्स वगैरह ये सब क्या हो जाएंगे, बायोडिग्रेडेबल है, ठीक है। तो फर्स्ट का क्या हो जाएगा, डी। सेकंड में क्या है, नॉन बायोडिग्रेडेबल, तो ये प्लास्टिक, डिटर्जेंट, ये सब नॉन बायोडिग्रेडेबल हो जाएंगे, यानी सेकंड का ए हो जाएगा। डिकम्पोजर्स कौन है, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो डिकम्पोज करते हैं, यानी कि बैक्टीरिया, फंगी, तो ये थर्ड का सी हो जाएंगे। और फोर्थ का क्या, प्रोड्यूसर, ये ग्रीन प्लांट्स हो जाएगा, यानी कि बी हो जाएगा। तो ऑप्शन ऑप्शन में देख लीजिए, फर्स्ट का डी किस में है, फर्स्ट का डी ऑप्शन नंबर डी में, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी में हमारा फर्स्ट का डी है, सेकंड का है, यानी कि ये ऑप्शन डी से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, मैच द फॉलोइंग विद करेक्ट रिस्पॉन्स, फर्स्ट टॉपिक लेवल, सेकेंड टॉपिक लेवल, थर्ड टॉपिक लेवल, फोर्थ टॉपिक लेवल, ठीक है। फर्स्ट टॉपिक लेवल में कौन आता है भाई, फर्स्ट टॉपिक लेवल में प्लांट्स आते हैं, ठीक है, तो पहला का क्या हो जाएगा, बी। सेकेंड ट्रॉपिक लेवल में कौन आता है, सेकेंड ट्रॉपिक लेवल में हर्बीवर्स आते हैं, यानी सेकेंड का डी हो जाएगा। थर्ड ट्रॉपिक लेवल में कौन आता है, कॉर्निवर्स आते हैं, तो ये ए हो जाएगा। और फोर्थ ट्रॉपिक लेवल में टॉप लेवल कॉर्निवर्स आते हैं, यानी कि फोर्थ का सी हो जाएगा। तो फर्स्ट का बी किस में है, फर्स्ट का बी इसमें है यहाँ पे, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आई होप आप कर ले जाएंगे बाकी चीज़ें, सेकेंड का डी दिया है, थर्ड का ए दिया है, फोर्थ का सी दिया है। चलो आते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, मैच द फॉलोइंग विद करेक्ट रिस्पॉन्स, सेप्रोफाइट, पैरासाइट्स, ऑटोट्रॉप्स, हर्बीवर्स। सेप्रोफाइट क्या होते हैं भाई, ऑल दोज लिविंग ऑर्गेनिज्म दैट फीड डेड एंड डिकेइंग फूड आइटम्स, यानी कि ये क्वेश्चन नंबर ऑप्शन नंबर सी से मैच कर रहा है। सेकेंड पार्ट क्या है, पैरासाइट्स ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं
जो किसी दूसरे होस्ट पे डिपेंड होते हैं. ऑर्गेनिज्म दैट ऑब्टेन फूड फ्रॉम अदर होस्ट, यानी कि सेकेंड का क्या हो जाएगा बी. थर्ड का क्या है, ऑटोट्रॉप्स, जो अपना खुद भोजन खुद बनाते हैं. तो ऑर्गेनिज्म दैट ऑब्टेन फूड फ्रॉम ग्रीन प्लांट्स, से तो होगा नहीं. ऑर्गेनिज्म विच प्रिपेयर देयर ओन फूड, यानी कि ये डी हो जाएगा. और जो बच गया वो क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा. यानी ऑप्शन नंबर क्या है, फर्स्ट का सी. देखो किस में दिया है, कहीं नहीं दिया है, ये डी वाले में दिया. फर्स्ट का सी, सेकंड का बी, थर्ड का डी और फोर्थ का ए. यानी इसका भी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा. चलो आते क्वेश्चन नंबर फोर. मैच द फॉलोइंग, जल्दी जल्दी खत्म करते हैं. चलो आते नेक्स्ट. मैच द फॉलोइंग विद करेक्ट रिस्पॉन्स, ट्री, ग्रासहॉपर, फ्रॉग, स्नैक. अब आगे ऑप्शन क्या दिया, प्रोड्यूसर, सेकेंडरी कंज्यूमर, हर्बीवर्स, सेकेंडरी कार्निवर्स. ठीक है, इसको आप मिला लेंगे, अगर प्रॉब्लम होगी तो उसको हम लाइव क्लास में डिस्कस कर देंगे. फिलहाल यहाँ पे बता दे रहा हूँ, ट्री जो होता है वो प्रोड्यूसर होता है, यानी फर्स्ट का ए हो जाएगा. ग्रासहॉपर क्या होता है, हर्बीवर्स होता है, यानी कि फर्स्ट सेकेंड का सी हो जाएगा. फ्रॉग, अगर फ्रॉग भी वहीं अवेलेबल है जो ग्रास को खा रहा है, तो वो कहा जाएगा सेकेंडरी कंज्यूमर. प्राइमरी कंज्यूमर ग्रासहॉपर, यानी कि थर्ड का ये हो जाएगा, थर्ड का तुम्हारा सेकेंडरी कंज्यूमर, थर्ड का बी हो जाएगा. और फोर्थ का स्नैक दिया है तो ये सेकेंडरी कार्निवर हो जाएगा. ठीक है, फोर्थ का डी. तो फर्स्ट का ए किस में है, कहाँ है, फर्स्ट का ए यहाँ पे, फर्स्ट का है, सेकेंड का सी, थर्ड का बी, फोर्थ का डी. तो ये हो जाएगा डी ऑप्शन, ओवरऑल का डी ऑप्शन. चलो नेक्स्ट और लास्ट. लास्ट मैच द फॉलोइंग पे आते हैं. ठीक है, मैच द फॉलोइंग, क्लोरो फ्लूरो कार्बन बायो मैग्निफिकेशन, 10% एनर्जी, 10% लॉ एंड इकोसिस्टम. क्लोरो फ्लूरो काम क्या करता है, ओजोन लेयर डिप्लेशन करता है, फर्स्ट का डी हो जाएगा, ओजोन लेयर डिप्लेशन. सेकेंड का बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन में इंक्रीज कंसेंट्रेशन ऑफ नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस, यानी सेकेंड का ए हो जाएगा. थर्ड पे आते हैं, 10% लॉ एनर्जी रिड्यूस करता है ना, तो ये हो जाएगा सी. फोर्थ का क्या हो जाएगा, इकोसिस्टम, जो बच गया बायोटिक या बायोटिक फैक्टर्स, यानी बी हो जाएगा. तो फर्स्ट का डी, सेकेंड का ए किसमें है, फर्स्ट का डी, सेकेंड का ई, थर्ड का डी और फोर्थ का बी, ये इसमें, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा. आई होप आप सारे जितने भी कंक्लूजन हैं, आवर इन्वायरमेंट के जितने भी कंक्लूजन हैं, चाहे वो ट्रू फॉल्स हो, चाहे फिल इन द ब्लैंक्स हो, चाहे सर्टेन रीजन हो, चाहे मैच द फॉलोइंग हो, सब आप सिस्टमेटिक कर ले जाएंगे. अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो आप लाइव क्लास में उसको मुझसे पूछ लेंगे, अगर नहीं पूछेंगे तो नुकसान आपका होगा. थैंक यू.